सभी नदी नाले तालाब और बांध उफान पर हैं। अगर ऐसे ही आगे भी बारिश होती रही तो पानी से भर चुके बांध कोई बड़ी मुसीबत खड़ी न कर दें, इसलिए बांधों का पानी छोड़ना पड़ रहा है। बुंदेलखंड इलाके में इस साल अच्छी बारिश हुई है, जिसकी वजह से इलाके के लगभग सभी बांध उफान पर हैं और इसी को देखते हुए झांसी में बने सिकुआ ढुकुआ बांध से 5 लाख क्यूसेक पानी छोड़ना पड़ा। पानी छोड़ने की वजह से नदियां उफान पर आ गई और इलाके में अपना तांडव मचाए हैं, जिसका असर ललितपुर के तालबेहट इलाके में तब दिखाई दिया जब कुछ चरवाहे अपने जानवरों को चराते चराते एक पहाड़ी पर पहुंचे और अचानक बढ़ रहे पानी में फंस गए। 8 चरवाहों के पहाड़ी पर फंसने की सूचना प्रशासन को मिली तो उन्हें बचाने के लिए हेलीकॉप्टर मंगाना पड़ा। ये सिकुआ ढुकुआ डैम जो कि झांसी के क्षेत्र में पड़ता है, वहाँ पर एक तरफ हमारा भी एरिया आता है, क्योंकि पानी काफी माता चिल्ला से छोड़ा गया है, काफी करीब 5.5 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। तो उस पानी की वजह से एक पहाड़ी के चारों तरफ पानी आ गया है और उससे उस पहाड़ी पे कुछ लोग अपने जानवर में चराने भी जाते हैं। तो उसमें के 7 लोग हैं जो कि उस पहाड़ी पर रह जाते हैं। तो उनको रेस्क्यू करने के लिए हम लोगों ने हेलीकॉप्टर की डिमांड की है और हो सकता है कि आज शाम तक ही हेलीकॉप्टर में उपलब्ध हो जाए और हेलीकॉप्टर के माध्यम से उनको रेस्क्यू करेंगे। सर कब तक फंसे हुए हैं? ये आज सवेरे ही गए थे ये लोग, अपने जानवर वगैरह चराने के लिए गए थे। इनके जाने के बाद पानी चारों तरफ से गेट खोले गए उसके माता चिल्ला की, इसकी वजह से चारों तरफ पानी आ गया। ललितपुर जिला प्रशासन की मांग पर यहां हेलीकॉप्टर भेजा गया, जिसने उनकी लोकेशन ट्रेस करते हुए घंटों चले रेस्क्यू के बाद शाम होते होते पहाड़ पर फंसे सभी 8 चरवाहों को पहाड़ी से निकाला जा सका। इस दौरान इलाके के लोगों का नदी किनारे हुजूम लगा रहा। न्यूज़ डेस्क, न्यूज़ 75 ललितपुर। जय बोलो गंगा मैया की।